तो मैं RNS व्लॉग। आज खांसी का बहुत बड़ा इलाज है। ये मेरे मासा जी है, देखो आप बता रहा है। मासा जी आप बताना इनको क्या कर रहे हैं। खांसी की दवा है, ये देखना आप। ये अमरूद है, आप थोड़ा कच्चा और पका अमरूद रख लो। ये अमरूद है। ये अपने छाना और जो गोबर नहीं होता उसको सुखाकर ये बनाते हैं। इसको चारों मेरे को बड़ा पैक कर। तो ये अपना अमरूद को बड़ी सेकने की कोशिश करें, इनको बड़ी आग में पकाने का। लूण मिला के फिर और सेंधा और उसे काला नमक ही बोलते हैं। ये खांसी के लिए बहुत बड़ा इलाज है। जो बहुत भी इलाज हो जाएगा इसमें 90% इलाज हो जाएगा। और लाइक और कमेंट और शेयर करें। खांसी वाले भैया को कहना है, ये मेरा नंबर है और 95 71 39 15 72 पे आप कॉल करें। और जिसी भाई को कम पता चले तो कॉल ज़रूर करें। ये मैं नंबर लिख दूंगा RNS व्लॉग पे। तो ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट और शेयर करें। ये खांसी की दवा एकदम सही है। इनकी बड़ी अभी अच्छी तरह से पकाएगा। हाँ, और बड़ी तैयारी चल रही है। और मासा जब आग लगाएगा तो खांसी की दवा है, ये खांसी की पूरा इलाज है। और इंस्टाग्राम पे और ट्विटर पे और हर चैनल पे RNS व्लॉग में सब चीज़ का इसका इलाज मिल जाएगा। तो खांसी का इलाज के लिए अभी हम आग जला रहे हैं। वाह बेटी ले रे निशान ले थोड़ा बहन दे ले अबे आ कुत्ते आगे ठोको रे वो सोनी ग्राफ की उनके